अस्सलाम वालेकुम। सो गाइस, वेलकम बैक आवर यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों, मैं आपको हमारे इस यूट्यूब चैनल को खुशामदीद कहता हूँ। मेरा नाम दोस्तों आमिर मोए हैं। तो दोस्तों, एक न्यू इंटरेस्टिंग जो हमारा ब्लॉग है जिसमें आप लोगों को खुशामदीद कहते हैं। आज के दोस्तों हमारा ब्लॉग बहुत ही इंटरेस्टिंग मज़ेदार सा होने वाला है। तो आप लोगों ने भी इस ब्लॉग को कंप्लीट वॉच करने के साथ हमारा यूट्यूब चैनल भी इसको आप लोगों ने लाजमी से सब्सक्राइब कर लेना है, ताकि दोस्तों हम जो भी अपने यूट्यूब चैनल को पर न्यू अमेजिंग इंटरेस्टिंग ब्लॉग्स यहाँ पे लेकर हाजिर हुए। सो गाइस, उसकी जो नोटिफिकेशन है सबसे पहले दोस्तों आप दोस्तों को देखने को मिल जाया करें। तो आप लोगों ने भी इस वीडियो को कंप्लीट वॉच करने के साथ हमारा यूट्यूब चैनल इसको भी आपको लाजमी से सब्सक्राइब करना है, और जी बेल आइकन को भी आप लोगों ने दोस्तों लाजमी से प्रेस करना है, ताकि दोस्तों हमारे हर व्लॉग की नोटिफिकेशन सबसे पहले दोस्तों आप लोगों ने देखने को मिल जाया करे। तो मेरा दिल बहुत ही दोस्तों बाग हुआ जब दोस्तों मैंने देखा कि कि यहाँ पे बहुत ही खामोशी है। लोग भी अपने काम में मसरूफियत है। अच्छा, यहाँ पे दोस्तों ऊपर में यहाँ पे आपको दिखाना चाहूँ तो देख सकते हैं आप लोग कि मेरे दोस्तों, मेरे प्यारे भाइयों, व्लॉग को आपने कंप्लीट देखने के साथ जो हमारा ये यूट्यूब चैनल है इसको लाजमी से सब्सक्राइब करना है आप लोगों ने। इस वीडियो को दोस्तों अपने दोस्तों के साथ लाजमी से शेयर आप लोगों ने करना है, ठीक है जी। और गर्मी बहुत है यार, आज ना भाई इतनी ज़्यादा गर्मी है यार दोस्तों, क्या ही बताएं आप लोगों को भाई आज कितनी दोस्तों गर्मी है। इतनी मैं यहाँ पे अपने घर के बाहर बैठा था, ओ पर मोटरसाइकिल वेंदे वे मोटरसाइकिल पर वैसे अच्छा जी। तो दोस्तों आज का हमारा व्लॉग आप लोगों को कैसा लगा कमेंट बॉक्स में अपनी राय दीजिएगा। वीडियो को भाई आप लोगों ने लाइक के साथ अपने दोस्तों से लाजमी से शेयर करना है, और हमारा यूट्यूब चैनल भी इसको लाजमी से सब्सक्राइब आप लोगों ने मस्ट करना है। तो बाकी दोस्तों मिलते हैं कोई
न्यू व्लॉग के अंदर। तब तक भाई टेक केयर, गुड बाय और अल्लाह हाफिज़।